الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة للناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وطاعته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله مولانا العظيم درو شریف پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بزرگان محترم اللہ تبارک و تعالی کا یہ بڑا کرم اور احسان اور فضل ہے کہ اس کریم ذات نے مجھے اور آپ کو دین کا ایک اہم فریضہ نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے یہاں جمع فرمایا. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما کر اسے ہم سب کے لیے دنیا اور آخرت میں نجات اور ہدایت کا ذریعہ بنا دے. آمین. آج 10 محرم عاشورہ کا مبارک دن بھی ہے اور اسلامی نیا سال کا پہلا مہینہ محرم الحرام بھی ہے. دعا فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالی جو گزشتہ سال ہمارا گزرا اس میں ہم نے جو کچھ کوتاہیاں غلطیاں جو کچھ لگزشیں ہوئی اللہ تعالیٰ معاف فرمائے اور جو عبادتیں ہوئی اللہ اسے قبول فرمائے اور نیا سال اللہ تعالیٰ میرے لیے آپ کے لیے ہماری اولادیں اور نسلوں کے لیے امت اور انسانیت کے لیے مبارک عافیت صحت عبادت والا بنا کر اللہ تعالیٰ اسے مکمل فرمائے. آمین. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں حکم کرتا ہے آرڈر کرتا ہے. یہ آیت کریمہ ہم ہر جمعہ کو امام صاحب سے سنتے ہیں دوسرے خطبے کے اندر. آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ جو پیغام دیتے ہیں مجھے اور آپ کو اس پیغام کو مجھے اور آپ کو سننا بھی ہے دھیان سے اور عمل کی نیت سے سننا ہے اور یہ ارادہ کرنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس آیت پر میں پوری زندگی عمل کروں گا انشاءاللہ. اللہ فرماتے ہیں ان اللہ یأمر بالعدل, اللہ تعالیٰ تمہیں انصاف کا عدل کا حکم دیتا ہے. عدل انصاف ہم سب جانتے ہیں
आपस के अंदर, ताल्लुकात के अंदर, इसी तरीके से दूसरे मामलात के अंदर आदमी को हमेशा जो है अदल के ऊपर, इंसाफ के ऊपर, जस्टिस के ऊपर कायम रहना चाहिए। और अल्लाह तबारक व तआला इस आयत के अंदर रिश्तेदारों के साथ जो हमारे ताल्लुकात वाले हैं, घर वाले हैं, उनके साथ एहसान का हुक्म देता है, कराबतदारी और सिला रहमी का हुक्म देता है। सिला रहमी और कराबतदारी, रिश्तेदारी, आपस के अंदर ताल्लुकात, इसका हुक्म अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में कई जगह पर इरशाद फरमाए हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में भी कई जगह पर इसके बारे में ताकीद फरमाई है। रिवायतों में आता है कि एक मरतबा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबाए किराम के साथ बैठे हुए थे और इरशाद फरमाया कि इस मजमे में अगर कोई आदमी ऐसा हो कि जिसका ताल्लुक अपने रिश्तेदार के साथ अच्छा न हो, तो वो मेरे इस मजमे के अंदर से, इस मजलिस के अंदर से उठ जाए और चला जाए बाहर। चुनांचे रिवायतों में आता है कि सिर्फ एक सहाबी उठे, चले गए, थोड़ी देर के बाद वापस आ गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि मेरे कहने के ऊपर पूरे मजमे में से तुम उठे और चले गए और कोई नहीं उठा, तो सहाबी ने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जब ये बात इरशाद फरमाई कि अगर कोई ऐसा आदमी हो कि जिसका ताल्लुक अपने रिश्तेदार के साथ अच्छा न हो तो इस मजमे से उड़ जाए, तो मेरी खाला मुझसे नाराज थी, मेरी माँ की बहन, लिहाजा मैं मजमे से उठा, मेरी खाला के पास गया, मैंने दरवाजा खटखटाया, मेरी खाला ने दरवाजा खोला और मुझसे कहा कि तुम बेवकूफ कैसे आ गए, कभी मेरे घर पर नहीं आते हो। तो मैंने कहा कि मैंने अल्लाह के नबी का ये इरशाद सुना, लिहाजा मैं तुमसे ताल्लुक को कायम करने के लिए आया हूं, माफी चाहने आया हूं। चुनांचे मेरी खाला ने मुझे माफ कर दिया, उसने मेरे लिए दुआ की, मैंने उनके लिए दुआ की। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक वो मजमा या वो लोग जहां पर इकट्ठे हो और उसमें कोई ऐसा आदमी हो जो अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने घर वालों के साथ ताल्लुका तोड़ता हो, अल्लाह तबारक व तआला की लानत होती है ऐसे लोगों पर। क्या मालूम हुआ कि एक सहाबी रसूल उठकर खड़े हुए, अल्लाह के नबी ने फरमाया मजमे में कोई हो, और हम देखे अपने माशरे के अंदर, अपने घरों के अंदर, अपने रिश्तेदारों में, हमारे हर घर के अंदर जो है रिश्तेदारी तोड़ने वाले लोग मौजूद है। शोहर और बीवी है, बीवी का ताल्लुक रिश्तेदारों के साथ नहीं है, कभी शोहर का ताल्लुक अपने ससुराल वालों के साथ नहीं है, कभी चचा के ताल्लुकात हमारे भतीजों और भांजों के साथ, मामू के ताल्लुकात नहीं है। तो गोया हमारे घरों में तो रोजाना लानतें आती है अल्लाह की तरफ से। हजरत फतेह अबुल लेथ समरकंदी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि मैंने किसी बुजुर्ग का जो है ये मकोला पढ़ा और मैंने उनकी एक बात पढ़ी, एक नसीहत पढ़ी, कि जिसमें उन्होंने ये कहा कि तीन लोगों से दूर रहो, उसमें एक वो जो अमानत में खयानत करता हो, दूसरा वो जो झूठ बोलता हो, तीसरा ये कि जो ताल्लुकात को तोड़ता हो रिश्तेदारों के साथ, उससे दूर रहो। क्यों? इसलिए कि वो फरमाते हैं कि कुरान मजीद में मैंने तकरीबन तीन या उससे ज्यादा जगह के ऊपर उन लोगों के ऊपर अल्लाह की तरफ से लानतें को
लानतों का नुजूल होना, लानतों का उतरना मैंने देखा है। मालूम हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हुक्म देता है रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात, वातिदल कुर्बा, कराबतदारों के साथ, रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी का हुक्म देता है। और सिला रहमी क्या है? सिला रहमी ये नहीं है कि कोई हम किसी से कहे कि कोई हमारे साथ रखता है तो हम उसके साथ रखेंगे, नहीं, ये सिला रहमी नहीं है, ये तो बराबर सराबरी का मामला है, नहीं। ताल्लुकात ये है, सिला रहमी ये है कि जो हमसे, अल्लाह के नबी फरमाते हैं सिलमन कता, जो तुमसे ताल्लुकात को तोड़े तुम उससे जोड़ो, जो ताल्लुकात को तोड़े उससे हम जोड़ो। आज मेरे भाइयों, हमारे माशरे में, हमारी सोसाइटी में, हमारे घरों में, हमारे रिश्तेदारों में, हमारी रिश्तेदारियां बिखर गई है, हमारे ताल्लुकात खत्म हो गए हैं, और रोजाना हमारे घरों के अंदर आग लगी हुई है लड़ाई और झगड़ों की। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, एक रिवायत का मफहूम है कि जो आदमी चाहता है कि उसकी उम्र में अल्लाह इजाफा करे, उसकी रिस्क में अल्लाह इजाफा करे, तो उसको चाहिए कि वो अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छा ताल्लुक रखे, उसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला उसकी उम्र में भी बढ़ावा देंगे और उसके रिस्क के अंदर भी अल्लाह बरकत अता फरमाएंगे। और एक रिवायत में अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जन्नत की खुशबू 500 साल की मसाफत से आदमी को जो है उसकी खुशबू आती है, यानी 500 ईयर्स जो है वो दूर है जन्नत, लेकिन उसकी खुशबू उसको आती है। लेकिन अल्लाह के नबी फरमाते हैं जिस आदमी के अंदर ये सिफत हो कि वो ताल्लुकात को तोड़ता है रिश्तेदारों के साथ, जोड़ता नहीं है, तो वो जन्नत की खुशबू भी उसको नहीं लगेगी। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। मेरे भाइयों, आज जो है हमारे लड़ाई और झगड़े की असल वजह वो है जब निकाह होता है तो निकाह के बाद से ही शुरू हो जाती है, शादी के बाद से ही, और हमारे ताल्लुकात इतने खराब होते हैं कि हम एक दूसरे का मुंह नहीं देखते हैं। कभी हमारा झगड़ा 5 पाउंड पर हो जाता है, कभी मकान के ऊपर झगड़ा हो जाता है, कभी रिश्तेदारों के साथ जो है जमीन के एक टुकड़े पर लड़ाई हो जाती है, कभी शादी ब्याह के मौके के ऊपर बुलाने और न बुलाने के ऊपर झगड़ा हो जाता है, और ऐसी लड़ाई और झगड़ा होता है कि हमारी जो है जिंदगी इसके तबाह हो जाती है, बर्बाद हो जाती है। हमारी नस्लों के अंदर, हमारे रिश्तेदारों के अंदर, हमारे घरों के अंदर ये ऐसी वबा बन जाती है कि फिर खानदानों तक और नस्लों तक और एक लंबी पीढ़ी तक ये दुश्मनियां चलती आती है। इसीलिए उलमा फरमाते हैं, एक आदमी तहज्जुद पढ़ता है, रोजे रखता है नवाफिल, एक आदमी कुरान की तिलावत करता है, पहली सब में नमाज पढ़ता है, सब कुछ करता है, वो करता रहे, लेकिन अगर उसके अंदर ये सिफत है कि वो रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात तोड़ता है, सिला रहमी नहीं करता, तो बुजुर्गों ने लिखा है उसकी ये सारी इबादतें बेकार है, सब बेकार है। तो अल्लाह तबारक व तआला और अल्लाह के नबी हमें ताल्लुकात को जोड़ने का हुक्म देता है, तोड़ने का नहीं, तोड़ने का नहीं। और आजकल हमारे माशरे के अंदर ये आम तौर के ऊपर बुराई है वो ये है कि हम एक दूसरे के पीछे पड़े हैं, हम एक दूसरों के जो है एक दूसरे के साथ ताल्लुकात को तोड़ने में पड़े हैं। इसलिए बीवी और शोहर के ताल्लुकात नहीं है, ससुराल के अंदर हमारी बेटियां रुखसत होकर जाती हैं और उसके बाद वो साल जो लड़की को देखने के लिए आती है लेकिन रवैया बदल जाता है। वो बाप जो खुसर बनकर अब बैठा हुआ है, लड़की को देखने आया बेटे के लिए, अच्छे ताल्लुकात, लेकिन अब रवैया बदल गया 5 दिन के अंदर, 1 हफ्ते के अंदर, इधर जो है हनीमून और इधर हॉलीडे खत्म हुई और घर के अंदर झगड़े शुरू हो गए।
हमारे घर बर्बाद हो रहे हैं, तबाह हो रहे हैं, हमारी औलादें और नस्लें जो है उनकी जिंदगी बर्बाद हो रही। क्यों? इसलिए कि हमारा कसूर है, हमारा माँ बाप का। अल्लाह तबारक व तआला ने शरीयत ने माँ बाप के भी हुकूक रखे हैं। जगह जगह अल्लाह तआला ने कुरान में जो है माँ बाप के हुकूक बयान किए हैं औलादों के ऊपर, और सबसे ज्यादा हक माँ बाप का है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में जगह जगह माँ बाप के साथ एहसान करने का हुक्म देता है। अल्लाह के नबी ने भी कई रिवायतों के अंदर, लेकिन अल्लाह के नबी ने भी फरमाया कि तुम्हारे तीन माँ बाप हैं, एक वो जिससे तुम पैदा हुए, दूसरे वो जिसने तुम्हें लड़की दी, और तीसरा वो जिसने तुम्हारी तरबियत की, तुम्हारे उस्ताद जिसने तुम्हें इल्म दिया। लेकिन अगर कोई लड़का या लड़की दोनों तरफ से होता है, बॉय और गर्ल्स दोनों साइड से, कि वो खुसर को जो है बाप मानने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए दामाद होकर खुसर के बारे में बुरी बातें करता है, बहू होकर अपनी सास के बारे में बुरी बातें करता है, अपने खुसर की बुरी बातें करता है, और कभी दामाद बनकर जो है वो खुसर की बात करती है, बहू बनकर जो है अपने खुसर की बातें करती है। इसकी वजह से ताल्लुकात लड़के और लड़कियों के अंदर पैदा नहीं होते हैं, मोहब्बतें पैदा नहीं होती, और ये बुनियाद बनती है लड़ाई और झगड़े की, और ये बुनियाद बनती है आपस के अंदर घरों को तोड़ने की और घरों के टूटने की। इसलिए आज की इस मजलिस के अंदर मैं खुद अपने आप को कहता हूं और अब सबको जो है ये पैगाम देता हूं, अपने लड़के और लड़कियों के घरों को बचाने के लिए सब कुछ अगर कुर्बान करना पड़े तो सब कुछ कुर्बान कर दो, लेकिन उनका रिश्ता बचा दो, उनका घर बचा लो। कभी झुकना पड़े झुक जाओ, ये नहीं है कि हम जो है वो कहते हैं कि मियां भाई की टंगड़ी ऊंची, वो नहीं, अगर झुकना पड़े तो झुक जाओ, लेकिन ताल्लुकात को जोड़ लो, उनके ताल्लुकात का ख्याल रखो। और इसी तरीके से जो है ये सोचो कि मुझे अल्लाह और उसके रसूल का यह हुक्म है, रिश्तेदारों के साथ अगर भतीजे है चचा के साथ अच्छे ताल्लुकात रखिए, मामू है भांजों के साथ, भांजे है मामू के साथ, बाप है औलाद के साथ, औलाद है बाप के साथ, माँ के साथ, खाला के साथ, रिश्तेदारों के साथ एक ऐसा माहौल होना चाहिए और हमारे घरों के अंदर हमारे रिश्ते इतने मजबूत होने चाहिए कि जिसकी वजह से अल्लाह और उसका रसूल हमसे राजी हो जाए, हमसे खुश हो जाए। मेरे भाइयों ये जो है हमारे लिए बहुत जरूरी है। अल्लाह तबारक व तआला हमें जगह जगह इसका हुक्म देते हैं। शोहर के जहां हुकूक है वहां पर औरत के भी हुकूक है, माँ बाप के हुकूक है वहां पर खुसर और सास के भी हुकूक है, और लड़ाई और झगड़े को आदमी कम से कम करे अपने घरों के अंदर, इससे बेबरकति होती है, इससे जो है आपस के अंदर दुश्मनियां ज्यादा होती है। और आज तो ऐसा माहौल हो गया है कि हम 5 पाउंड के लिए, 50 पाउंड के लिए, 100 पाउंड के लिए, 500 और 1000 पाउंड के लिए रिश्तेदारियां खत्म कर देते हैं। जमीन के एक टुकड़े के लिए हमारी जो है जिंदगियां बर्बाद, भाई और बहन के ताल्लुकात नहीं है। क्यों? इसलिए कि जमीन के लिए लड़ाई है, घर के लिए लड़ाई है, तो मकान जमीन सब दुनिया में रह जाएगी। और अगर आपने लोगों के साथ, रिश्तेदारों के साथ अच्छा ताल्लुक कायम किया तो अल्लाह उसकी बरकत से हमें जन्नत देगा, अल्लाह उसकी बरकत से हमसे राजी होंगे, अल्लाह के नबी की सिफारिश हमें नसीब होगी, और हमारे घरों के ऊपर जो लानतें हैं वो लानतें खत्म होगी। और इस मुल्क के अंदर तो क्या होता है, हम कहते हैं आज हम क्या, मुझे कुछ पड़ी नहीं है, इसलिए पड़ी नहीं है कि हुकूमत पैसे सबको देती है, अगर जॉब नहीं है तो उसको पैसे मिलते हैं, तो कहता है मैं हमारा घर में खाई में खुश हूं, बस मैंने कोई नहीं पढ़ी नहीं, मैं खुश हूं। हुकूमत पैसे बंद कर दे तो सबको एक दूसरे की जरूरत पड़ेगी, फिर आटा लेने की भी जरूरत पड़ेगी, फिर रोटी लेने की भी जरूरत पड़ेगी, तो हर एक को इतने पैसे मिलते हैं कि जिससे वो अपनी जिंदगी गुजारता है, आठ अंक है।
और इसकी वजह से क्या होता है कि हमारी औलादें सीखती है, हम अपने औलादों को ये देकर जाते हैं। तो इसलिए मेरे भाइयों, हमें ये सोचना है कि हमें अल्लाह और उसके रसूल का ये हुक्म है, इसीलिए रिवायतों में आता है, अल्लाह कुरान में फरमाते हैं वआति ज़ल क़ुरबा, दो रिश्तेदारों को, तुम्हारे रिश्तेदारों में जो गरीब है उसको पहले दो। हम क्या करते हैं, नहीं रिश्तेदार गरीब है, नहीं नहीं उसको तो पैसे देना कहीं, बस हम मस्जिदों में देते हैं, मदारिस में देते हैं, बहुत अच्छा काम है, देना चाहिए। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं कि सबसे पहले अपने गरीब रिश्तेदारों को दो। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला की बेटी हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, हमारी रूहानी माँ, वो वाकया मशहूर जिसको हमने कई मरतबा सुना कि हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा एक जंग से वापस आ रही थी और काफिला आ रहा था, काफिले से पीछे रह गई, हजरत आयशा का हार गुम हो गया और सुबह हो गई, नींद आ गई हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को, रात निकल गई, एक सहाबी बूढ़े थे पीछे आ रहे थे और उनका काम ही ये था कि वो पीछे रहते थे काफले के ताकि किसी की कोई चीज़ छूट जाए तो उसको वापस कर दे। देखा कि कोई सोया हुआ है तो उन्होंने हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को देखा कि ये तो हमारी माँ है, तो इन्ना लिल्लाह पढ़ा तो हजरत आयशा की आँख खुल गई, अपने चेहरे को छुपा लिया और उन्होंने अपना ऊंट बिठाया। और फिर उसके बाद लंबा वाक्य आपने सुना होगा, मुझे बताना यह है कि आखिर में हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के ऊपर मुनाफिकीन ने इल्जाम लगाया, नऊज बिल्ला इल्जाम लगाया, उसमें बहुत सारे लोग शामिल हो गए, उसमें हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हा का एक रिश्तेदार भी था जो शामिल हो गया। चुनांचे हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हा को दिल पर बहुत लगा कि मेरी बेटी के बारे में मेरा रिश्तेदार, जिसको मैं पैसे देता था, उसके घर का खर्चा चलाता था, तो उसने मेरी बेटी के ऊपर इल्जाम रखा। आज कोई बेटी के ऊपर अगर कोई बात बर्दाश्त नहीं करता है, तो वो सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने दिल में इरादा कर लिया कि अब मैं उसके पैसे बंद कर दूंगा। तो अल्लाह तआला ने कुरान मजीद में आयत उतारी उसके लिए और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला से कहा, नहीं हम, अल्लाह तआला ने हुक्म दिया कि नहीं तुम तुम्हारे रिश्तेदारों को दो, उनको माफ कर दो। रिवायतों में आता है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने बाद में उनका वजीफा ज्यादा कर दिया, पहले से ज्यादा कर दिया। तो मेरे भाइयों, हम सबको चाहिए कि हम हमारे ताल्लुकात माँ बाप के साथ, औलादों के साथ, चचाओं के साथ, चचियों के साथ, मामों के साथ, भांजों के साथ, पोतों के साथ, नवासों के साथ, खाला के साथ, हमारे जो है कज़नों के साथ, उनके साथ हम बेहतर से बेहतर ताल्लुक रखें। और ये ताल्लुकात हम जोड़ेंगे तो अल्लाह राज़ी होंगे, अगर हम ताल्लुकात तोड़ेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला नाराज़ होंगे। ताल्लुकात तोड़ने के ऊपर हम जन्नत से दूर होंगे, ताल्लुकात को जोड़ने पर हम जन्नत से करीब होंगे। ताल्लुकात को जोड़ने के ऊपर अल्लाह ताला की रहमतें आएगी हमारे घर में, और ताल्लुकात को तोड़ने के ऊपर अल्लाह ताला की लानतें आएगी हमारे घरों में। तो अल्लाह ताला मेरी भी हिफाजत फरमाए, आप सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला हमें रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात को जोड़ने की तौफीक अता फरमाए, तोड़ने से अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। और बुजुर्गों ने लिखा है, ऐसे लोगों से दूर रहो, उनकी सोहबत में भी मत बैठो जो लोगों से ताल्लुकात को तोड़ता है, जो तुम्हें कहता है कि उससे ताल्लुकात मत रखो, अगर वो न भी कहता हो तब भी तुम उसके पास मत बैठो, इसलिए कि उस पर अल्लाह की लानतें हैं, उस पर तो लानतें हैं। तो लानतें आदमी के पास कौन बैठेगा, जिस पर फिटकार होती है उसके पर कौन बैठेगा। तो ऐसे लोगों से दूर रहो। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। आमीन। वा आखिर दावाना अल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।